बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज हम मज़ेदार सा ज़ुकाम और खांसी के लिए मज़े का कावा बना के तैयार करेंगे। ये देखें, ये इसका कुछ सामान है। इसको हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे। ड्राई रोस्ट करके तो ये देखें, हमने इसको पीस लिया है। पीस के और इसके बाद हमने कावा तैयार करना है। और ये देखें, ये ऊपर हमने पानी रख दिया है। इसके अंदर 1 चम्मच कावे का डालेंगे और थोड़ी देर के लिए पकाएंगे और मज़ेदार सा ये कावा हमारा तैयार है। ये ज़रूर इस्तेमाल करें। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़। अपनी दुआओं में याद